ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮੈਂ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਬਰਾੜ ਕਿਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਪੱਤਾ ਗੋਭੀ ਦੇ ਕ੍ਰਿਸਪੀ ਪਕੌੜੇ। ਪੱਤਾ ਗੋਭੀ ਦੇ ਕ੍ਰਿਸਪੀ ਪਕੌੜੇ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਫੁੱਲ ਪੱਤਾ ਗੋਭੀ ਦਾ ਲਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਕੱਟ ਲਿਆ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਧਨੀਆ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਚਮਚ ਜੀਰਾ, थोड़ी जी चिली फ्लैक्स। ये अगर तुसी नहीं यूज करना चाहते तो इसनूं तुसी स्किप कर सकते हो। थोड़ा जिहा लाल मिर्च पाउडर लिया मैं और एक छोटा चम्मच नमक लिया, 2 चम्मच चावल का आटा। इसनूं मैं चावल नूं मैं घरे ही पीस लिया सी, ग्राइंड कर लिया सी। एक छोटा प्याज बरीक कट्टिया है, पतला कट्टिया है, अद्धी कौली बेसन। बनाना शुरू करते हैं जी पकौड़े। हुण आपां इसनूं मिक्स कर लईए। इस दे विच आपां प्याज पा देवांगे। प्याज पाने तो बाद इस अद्धी कौली बेसन, 2 चम्मच चावल का आटा, धनिया, नमक मिर्च ते जीरा। इसनूं आपां चंगी तरह मिक्स कर देवांगे ते रेस्ट करन दे लई इसनूं 5 मिनट इस तरह रख देवांगे ढक के। 5 मिनट हो चुके हैं। मिक्सचर चंगी तरह बेसन ये चंगी तरह मिक्स हो गया। हुण आपां इहदे च 2-3 चम्मच पानी दे पा के इहनूं मिक्स कर लांगे चंगी तरह। हुण इहदे लई पानी दी ज़्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि इहदे च नमक पाया सी, उहदा पानी भी ऐड हो जांदा विच इहदे। चंगी तरह मिक्स कर लईए ते फिर पकौड़े तलने शुरू करते हैं। तेल बिल्कुल गर्म है। हुण आपां इस विच थोड़े थोड़े करके पकौड़े पाने शुरू करते हैं। उन्ने ही पकौड़े आपां पाउणे हैं जिन्ने इस दे विच चंगी तरह आ जाण। एक साइड तो चंगी तरह सिक जाएंगे, उदों आप इन्हां दा पासा पलट देवांगे, दूसरी साइड कर देवांगे। बहुत ही वधिया पकौड़े तल रहे हैं। पकौड़ियां नूं आपां मीडियम अग ते तलना, अग तेज नहीं करनी, नहीं तो ये जल जाएंगे। पकौड़े दोने पासे तो चंगी तरह फ्राई हो चुके हैं। हुण आपां इन्हां नूं कढ लैने आ। गर्मा गर्म पत्ता गोभी के बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बन के तैयार ने। तुसी इस नूं टमाटो सॉस के नाल, इमली की चटनी के नाल ते हरे धनिए की चटनी के नाल खा सकते हो। एक बारी ये रेसिपी अपने घर दे विच जरूर ट्राई करो क्योंकि बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बनते हैं। ते अपने विचार मैनूं बराड़ किचन ते देना ना भुलना ते मेरे चैनल नूं वध तों वध सबसक्राइब करो, वध तों वध लाइक करो ते शेयर करो जी। मिलदे आ एक नवीं रेसिपी दे नाल। धन्नवाद।